इंडिया ने ब्रह्मोस को पाकिस्तान का रिएक्शन टाइम एंड एयर डिफेंस कैपेबिलिटीज को परखने के लिए जानबूझकर लॉन्च किया। जी हाँ दोस्तों, ये कहना है पाकिस्तान के जाने माने थिंक टैंक का। दोस्तों, इस इंसिडेंट के चलते इंडियन एयरफोर्स ऑलरेडी 3 एयरफोर्स एम्प्लॉयज को टर्मिनेट कर चुकी है, लेकिन फिर भी क्यों पाकिस्तानीज आज भी इस इंसिडेंट को हाईलाइट करने में लगे हैं। 9 मार्च 2022 पाकिस्तानी एयर डिफेंसेस इंडियन टेरिटरी में फास्ट फ्लाइंग ऑब्जेक्ट डिटेक्ट करते हैं और ये फास्ट फ्लाइंग ऑब्जेक्ट एकदम से पाकिस्तानी टेरिटरी की तरफ रुख करता है और सूरतगढ़ के पास पाकिस्तान में एंटर कर जाता है और मियां छानू में प्राइवेट प्रॉपर्टी पर जा गिरता है। इंडियन साइड के अकॉर्डिंग ये मिसफायरिंग मिसाइल की कॉम्बैट कनेक्टर और जंक्शन बॉक्स के गलत कनेक्शन की वजह से हुई। लेकिन आज पाकिस्तान इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सोशल क्राइसिस से गुजर रहा है और साथ ही आज पाकिस्तान की आम जनता में पाकिस्तानी मिलिट्री के क्रेडेंशियल्स काफी इरोड हो चुके हैं और इसीलिए इस्लामाबाद बेस्ड थिंक टैंक CISS, जिसे मिलिट्री डोमिनेट करती है, इसके थ्रू जनता को इन मुद्दों से भटकाने के लिए आज पाकिस्तान ऐसा कर रहा है। तो दोस्तों, इस मुद्दे पर आपके विचार हैं, कमेंट्स में हमें जरूर